Mr. Kalvi, who's head of the Karni Sena, now joins me live. Mr. Kalvi, can you hear me? Mr. Kalvi, can you hear me? Yeah, Mr. Kalvi, Arnab, can you good hear evening. Me? Yeah, Arnab, good evening, Kalvi. You held a news conference today, and in that news conference... Arnab, I am Kalvi. Yes, Mr. Kalvi, I know your name. Thank you. You held a news conference in which you said, I am not watching the film. But then you also said there were some scenes in the movie which we know are objectionable. If you haven't watched the film, how do you know what is objectionable in the film, Mr. Kalvi? I am officially those who three people were screened, nominated by censor board as an expert committee. I am taking their eyes in front of me. I am putting those goggles in my eyes. No, you have not. Mr. Kapil Kumar and Shriji Arvind Singh Ji. Mr. Kalvi, in that press conference, there was a gentleman called Mahipal Makrana who was sitting next to you during the press conference. He said, and I quote, जो भंसाली के साथ हुआ था वही होगा प्रसून जोशी के साथ अगर वो आते हैं तो. What did he mean by that? उसका मतलब यही है कि वो यहाँ पर न पधारे हैं. नहीं मगर नहीं ना पधारे यानी कि ना पधारे तो नहीं तो क्या करेंगे आप कि ही नहीं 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 तो क्या करेंगे आप. I cannot be louder please. या देखिए राजस्थान इससे Pardon me? Rajasthan Atithi Deo Bhava ke liye jana jata hai. No, who are you? Rajasthan are you? No, Mr. Kalvi, are you the owner of Rajasthan? Are you the owner of Rajasthan? No. Then why are you setting the rules? My dear good friend. Mr. Kalvi, I am not your friend. I am asking you a question. Today, Mr. Kalvi, the most shameful thing that you have done is that you have attacked a bus. Yeah. Which is a school bus. I have pictures with me. You have thrown stones at a school bus. Okay. Then there is a school bus which was burnt down completely. That school bus is meant for young children. Then you have gone and thrown stones at a mall in Haryana. Okay. You have stopped trains. You have burnt public property. You have threatened children. And a few days back, you also attacked a school with class 1, 2, 3, 4 students in Ratlam in Madhya Pradesh. Aren't you ashamed of yourself for trying to physically harm young children? Aren't you ashamed of yourself for doing that? Arnab, yeah, I'll be ashamed or I'll be happy if you ask... If you say sorry, the film you have screened and that is banned by the censor board. Mr. Kalvi, you know nothing about the film. What film are you parroting? You are going on. You know nothing about the film. What the hell do you know about the film? What do you know about the film? Tell me. You haven't seen the film. You are just a person who has got a little bit of free publicity. If you know that My film, question, no, I'm, I've seen the film. Arnab, be clear. I have seen the film. I have seen the film. The film is a tribute to Rajput. I have seen the film extensively. What's your problem? That film is banned. Have you seen the film? Have you seen the film? If you don't want to My question listen. To you is, Mr. Kalvi, tell me, how old are you? How old are you? My question to you is, remember those children inside that bus. How would you feel if someone from your family, a child from your family was inside a bus? Being attacked and then they were taken out of the bus and the bus was burned down. How would you feel if that kind of violence was perpetrated on your loved ones? How would you feel, Mr. Kalvi? Would it make your blood boil? This is sad. This is sad, this but is you sad. Are the instigator. I am regularly but saying you are the instigator. That it should not but you are happen. The but you are the instigator. You are continuing. It is Bansali. Bansali. You are the instigator. No, there is nothing wrong with Bansali's film. It is Bansali who is provoking. You are the head of the Karni Sena.
You're the head of the Karni this Sena. This is everything with the You Bansani. Are the head of the Karni Sena. Yeah. Are you the head of the Karni yeah, Sena? No doubt in that. Now the Karni Sena is attacking school yeah, children. I am. The Karni Sena is attacking school children. Yeah. Right or wrong? Arnab, are you an investigation officer? I am a journalist and I am asking you. Are you an investigation officer? You can put name or blame on the Karni Sena. Of course, the Karni Sena is doing it. Who the hell is yes, doing it? Yes, I am saying the same thing. You are not an investigation officer. I am telling let you, you are a provoker. Let the investigation listen, take place. Listen, now, let you the said, investigation you said, take place. You said today, law have a you said, own course. You said today, you yeah, said today in your press conference, you said get ready for bullets and arrests, right? Now, what that means is that you should therefore be arrested under Section 153 no, of the Indian Penal no, Code for giving provocation to a riot. I am ready for the arrest and the bullet. No, don't try and make yourself a martyr. Don't try and make yourself a martyr because you are ready not. To you are not go a martyr. For a arrest. Kalvi, Mr. Kalvi, I am ready to Mr. Kalvi, you are not a martyr. You are I, simply. I am ready Mr. to Kalvi, go for a you arrest are not, you or are, a bullet. Mr. Kal, whatsoever Mr. happened Kalvi, to me. Mr. Kalvi, listen. You are not a martyr. You are simply a publicity-seeking opportunist. You don't care for what happens. Tomorrow, if a school children are attacked, and in Ratlam, a school, primary school was attacked, then you will have deniability, and you will say that I have nothing to do with it. I'm not concerned only about the fact that you're defying the Supreme Court order. You are attacking children. You are attacking schools. You are a lawbreaker, and then you're not taking responsibility for it. Now, I want to tell you one more thing, Mr. Kalvi. The Karni Sena, your Karni Sena, blocked the Jaipur-Delhi highway, preventing cars, buses, and trucks from passing by. Right or wrong? Right or wrong? Did you block the Delhi-Jaipur highway? Did you block the Delhi-Jaipur highway? I'm pretty sure you can hear me. You can hear me. Did you block the Delhi-Jaipur highway? It is not me. Yeah, yeah. If it is not you, then who is it? Yes. They say they are from the Karni Sena. It is not me only. No. It is not the Rajputs. No, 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 no. Don't try and take cover. No, no, no. Which are agitating for their burn. No, I'm sorry. You can't now say it's not me. It is the Karni Sena. The Karni Sena has blocked the Delhi-Jaipur highway. Right or wrong? True or false? True or false? Has the Karni Sena blocked the Delhi-Jaipur highway? Has it or has it not? No, I don't have to say. I am not the How investigation can you officer. I have the pictures on the screen. I have the pictures on the screen. Go for how such sort of a practice. No, how can you say? How can you say? I won't say. You may be having. I am asking you. I have the pictures on the screen. I want to ask you today, will you reimburse all the money and the time that has been lost due to this blockage and violence? You are now trying to get away saying that's not me. Yes. Who are these people blocking the highway? Who are they? Yes. Who are they? Arnab. Who are they? Arnab. Who are they? One thing is clear. If some sort of a compensation to be made to Sanjay Leela Bansali or the losses done to you. Who is blocking? Who is blocking the highway? Is it Sanjay Leela Bansali or is it you? Who is blocking the highway, Mr. Kalvi? Who is blocking the highway? Who is attacking the children? Who are attacking the primary schools? It is provocation of Sanjay Leela Bansali. Provoked by you. It is. There is nothing in the film. It is provocation of Sanjay Leela Bansali. There is nothing in the film, however, Mr. Kalvi. So I said to you, there is nothing in the film. Everybody who watches the film will come out and ask you questions. There is nothing in the film. But you are now standing there. You have begun to attack. You have begun to attack ordinary civilians and children. Why are you doing that? Why are you doing that? And you're the one responsible to know it. I am saying, Arnab, what film you have screened is no more. It is no more. What do you mean? You have screened the film of Padmaavati and that film is no more. There is name change, addition, alteration. There are many of the things. What you have advertised, you have to say sorry for Mr. that. Kalvi, film, Mr. Kalvi, I have seen the film. I have seen the film in detail. First of all, my view is simple. Before frauds and opportunists like you, the name of a film should not change. Secondly, I told you 1 month back that there is nothing in the film at all.
You have been proven to be wrong. You are the one who should apologize. Now, you are the one who had said, Johar ki jwala hai, bahut kuch jalega. Did you say or not? Johar ki jwala hai, bahut kuch jalega. Were these your words or not? Johar ki jwala hai, bahut kuch jalega. Aap mere darshakon ko bataye, kya kya jalayenge? Kitne school buses jalayenge? Kitne school jalayenge? Kitne logo ki gaadiyan, motorcycle jalayenge? कितने बिल्डिंगें जलाएंगे और कितने सिनेमा हॉल जलाएंगे आप मुझे बताएंगे आपने मुझे बोला था जौहर की ज्वाला है बहुत कुछ जलेगा आपने बोला था कि नहीं क्या क्या जलाएंगे क्या क्या जलाएंगे बताइए नहीं बिल्कुल बताइए बिल्कुल क्या जलाएंगे And क्या जलाएंगे क्या जलाएंगे अकाउंटेबल टू यू क्या ऑफ कोर्स यू आर अकाउंटेबल टू द पीपल वाचिंग द प्रोग्राम राइट नाउ क्या क्या जलाएंगे आप मिस्टर कालवी मिस्टर कालवी आप क्या जलाएंगे मिस्टर कालवी आप क्या जलाएंगे क्या जलाएंगे बताइए अकाउंटेबल टू दैट व्हाई आर यू आई एम आस्किंग यू राइट नाउ व्हाट डू यू मीन आप क्या जलाएंगे आप क्या जलाएंगे You should be arrested for intentional yes, insult exactly. to provoke breach of thing. Peace under section 504 of the Indian Penal Code. And you should be locked up for many years because you are causing a riot. You are attacking children. You are ready. Attacking men and women innocently going about doing their jobs. I am ready. You are only interested in becoming someone, you know, who's a little notorious. You want to get some publicity, but at what cost? You tell me now, aapne bola tha, johar ki jwala hai, bahut kuch jalega. मतलब क्या था आपका आप मेरे को सीधा जवाब दीजिए मतलब क्या था आपका मतलब क्या था आपका अर्नब सुन दे मतलब क्या था आपका आपको नहीं सुनने मतलब की बीमारी क्या है। था आपका आपको कितनी आपको बार मुझे वही सवाल पूछना है। पड़ेगा आप सिर्फ आप अपनी बकवास करते रहेंगे मैं तो आपको आप बिल्कुल पूछता रहूंगा बकवास करते रहेंगे मैं पूछता रहूंगा सुनेंगे नहीं अगर सुनना चाहते हैं तो सुनिए आप ये बताइए पहले एक मिनट चुप तो हो जाइए देखिए मेरी बात सुनिए अगर चुप हो जाए अपने देखिए अपने आपको पूछिए वो बच्चे जो स्कूल बस में जा रहे थे जो बच्चे स्कूल में थे उनकी उम्र क्या थी कलवी जी 7, 8, 9 साल के बच्चों को अटैक करके आप मेरे को कुछ बोल रहे हैं इतनी बेहूदी चीज और इतनी गंदी बात और इतनी घटिया तरीके से आप लोग पेश आए लोगों के सामने तो आप मुझे बताइए कि वो 7-8 साल के बच्चों को अटैक करके आपको तो अगर आपके पोते उस उम्र के हैं तो आपने पोते के उम्र के बच्चों पर इसलिए तरह का जानलेवा हमला करके आपको क्या बहुत खुशी होती है तो मुझे बताइए आपको शर्म नहीं होती है आपने उन गुंडों को प्रोवोक किया है गुंडे बाहर जाके बसें जला रहे घर जला रहे और आप मेरे प्रोग्राम में आके कह रहे हैं मुझे मत पूछिए मैं उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लूंगा आप ऐसे स्टेटमेंट्स दे रहे हैं बहुत कुछ जलेगा जब चीजें जलती हैं है? जब आक्रमण होता है बिल्कुल नहीं अरे अर्नब अगेन यू आर मिसकोटिंग द थिंग आई एम रेडी टू आंसर एनीथिंग अगर यू आर रेडी टू लिसन अगर आप सुनना चाहते हैं तो सुने आपको नहीं सुनने की बीमारी है आप मेरे बीमारी के बारे में मत बताइए नहीं तो आप लोगों की जितनी बीमारियां है ना मानसिक बीमारी सबका खुलासा कर दूंगा मैं जो आप मुझे बताइए सब Arnab, you are ready to expose everything. You don't have to threaten me because you know what? I'm not scared of you. Nobody is scared of you. The thing is, Mr. Kalvi, I want to tell you one thing. You know something? You're not a threat. Nobody. You're not a threat, Mr. Kalvi. But you are a very dangerous joker. You're a very dangerous joker, Mr. Kalvi, because at one level you are funny because of your exaggerated sense of self-importance. आप अपने आप को बहुत कुछ समझते हैं। अगर ये सब करने के लिए मैं आपको पूछ रहा हूँ, मैं आपको कह रहा हूँ, आपने बसें जलाई, आपने स्कूलें जलाई, आपको सवाल पूछता हूँ तो आप मुझे मेरी बीमारी के बारे में बोलते हैं आप मुझे बताइए ना जवाब दीजिए आपने बोला था कि नहीं दैट द रोमांटिक रिलेशनशिप दैट हैज बीन पोर्ट्रेट बिटवीन अलाउद्दीन खिलजी एंड रानी पद्मावती इज द मेन सोर्स ऑफ आर प्रोवोकेशन आपने ये बोला था नवंबर में मैंने पिक्चर देख के कहा था ऐसी कोई सीन नहीं है अभी कोई ऐसी रोमांटिक रिलेशनशिप को पोर्ट्रे नहीं किया गया है फिर भी आप अभी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह रहे हैं ये जलेगा वो जलेगा इसको बंद कराइए उसको बंद कराइए तो क्यों कर रहे हैं अब बताइए मुझे अब बचाइए मुझे बताइए आप बताइए मुझे सकते हैं क्या आप सुन सकते हैं सुन रहा हूं अर्नब भाई जवाब दे दो सकते मिनट हैं? मुझे जवाब दो दे मिनट सकते अगर हैं? आप चुप रहें तो जवाब आप अगर चुप नहीं रह सकते हाँ देखिए मैं कपिल कुमार के नजरिए से आपको सीन बताता हूं जो आपने नहीं देखा
आज के तीन दिन पहले वो सीन मौजूद था अलाउद्दीन हमाम में। अपने आप को मलिक कफूर पर्दा डालता है अपने आप को, और जिस आंख बंद करके अलाउद्दीन, नहीं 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 ऐसा कुछ नहीं था। देखिए पिक्चर बिना देखे अपने सपनों में देख के, अगर आपने अपने ही सपनों में एक सीन बनाई हुई है तो आपकी सोच गलत है। आप समझ रहे हैं ना मेरी बात? आप अगर एक चीज को जो वास्तविकता में नहीं है उसको अगर आप इमेजिन करके कहें नहीं ऐसा है, तो फिर मैं कहूंगा कि आपने पिक्चर देखी नहीं है, या तो ये अफवाह है जो आप फैला रहे हैं अपने लिए, ठीक है ना, या आप इतने महत्वाकांक्षी व्यक्ति है कि आप सपने में देख के उस झूठ को प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोल रहे हैं। आप समझ रहे हैं ना मेरी बात? तो ऐसी सीन कुछ नहीं है। अब बताइए, आपकी झूठ पकड़ी गई कलवि जी, आपकी झूठ पकड़ी गई, आपकी झूठ पकड़ी गई, अभी आप लोगों के सामने आ नहीं सकते, पिक्चर रिलीज हो जाएगी, पिक्चर रिलीज हो जाएगी। अर्नब की झूठ भी गई, मैं आपको कह रहा हूं अर्नब की झूठ भी पकड़ी गई। नहीं नहीं, मैं तो मैंने तो डेढ़ महीने पहले बोला था ऐसा कुछ नहीं है। आप नॉन स्टॉप एक घंटे तक अपनी बात रखते रहेंगे, आप अगर सुनना नहीं है मैं रखूंगा, तो क्यों बुलाते हैं गेस्ट को? मैं रखूंगा आप क्योंकि अपनी बकवास, मैं रखूंगा तो एक क्योंकि आप अपना, देखिए कलवि जी, पीरियड निकाल लीजिए, एक घंटे में 40 मिनट आप बोल रहे हैं या 50 मिनट कलवि जी, एक घंटे में आप कितना मिनट बोल रहे हैं पहले ये रिकॉर्ड रखिए। ठीक है, मैं तो आपको पूछता रहूंगा ना, 17 नवंबर को घंटे भर का रिकॉर्ड शो होता है, जरूर उसमें जरूर रिकॉर्ड रखिए। 17 नवंबर को आपने कहा था, आपने कहा था जोश है होश को देने वाली स्थिति है, इस स्थिति को बोलने देते हैं। आप मेरी बात सुन रहे हैं? अगर आपने कहा था अब अगर वो नहीं समझ में आता तो ठीक है, पहले थप्पड़ खाए थे अब जूते खाएगा, आपने बोला था, आपने बोला था जूते खाएगा, नहीं चांदी का जूता खाएगा। क्या चांदी का जूता? मींस द फाइनेंशियल लॉसेस। चांदी का जूता मतलब द फाइनेंशियल लॉस, चांदी का जूता होता नहीं है। दिस इज ए टाइप ऑफ स्लोगन, दिस इज टाइप ऑफ स्लोगन एंड यू डोंट वांट टू अंडरस्टैंड दैट, यू डोंट अंडरस्टैंड दैट, देन यू डोंट ट्राई टू अंडरस्टैंड। 2 घंटे 45, देखिए मेरे पास अभी विजुअल्स है, अभी चला रहा हूँ कलवि जी, आपके पास अगर रिपब्लिक टीवी है तो देखे, अभी वहां पे देखे, बच्चे छोटे बच्चे, आप देखिए, आप कह रहे हैं कि अपने पोते के उम्र के बच्चे, एक मिनट बात सुनिए, आप मेरी बात सुनिए, आप कह रहे हैं अपने पोते के बच्चे हैं, पोते के उम्र के बच्चे हैं, मैं भी देख रहा हूं ये विजुअल्स, डर के कांप के स्कूल बस के सीट के नीचे बैठकर डरे हुए बच्चे वहां पे कह रहे हमारी क्या गलती है, उनको अगर कुछ हो जाता तो कलवि जी आप बताइए, आप या अपनी कायर सेना, क्योंकि इसको मैं करनी सेना बिल्कुल नहीं बोलूंगा, क्या आपकी कायर सेना, समझ रहे ना, आप कायर सेना के हेड है, आपकी कायर सेना के कौन व्यक्ति इन बच्चों के मासूम चेहरों पर जो डर है उसके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा? आप बताइए, आपको बहुत हंसी आ रही है ना, तो ये बताइए आज कि आपकी कायर सेना ने बच्चों के साथ क्या किया, कैसा लगा आपको? आप जाके आप अपने पोते को कहे कि मैं तुम्हारे उम्र के बच्चों को डराता हूं, धमकाता हूं और मारने की कोशिश करता हूं, और उस बस के अंदर पत्थर मारे गए। सुनिए मेरी बात, बहुत हो गया कलवि जी, बहुत हो गया, आप सुनिए मेरी बात, पत्थर फेंके गए स्कूल बस पर, बच्चे अंदर थे, पत्थर बच्चों पे लग जाती तो क्या होता, बताइए। अर्नब भाई, और आप लोग कह रहे हैं, नहीं सुनिए मेरी बात, और 17 सेकंड आप देखिए बुजुर्ग है, इसलिए मैंने अभी तक बहुत ही शालीनता से मैं बात कर रहा हूँ, आप कह रहे हैं दीपिका पादुकोण की नाक काटी हुई है, गलत है, नाक तो आपकी कट गई और गलत है, आप कायर सेना के प्रेसिडेंट हैं और आपसे कोई नहीं डरता, कोई भारतीय नहीं डरता, किसको डराएंगे? और आप भी बकवास सेना के सबसे बड़े द्योतक हैं, ये भी स्पष्ट मान लीजिए, और ये अगर इतनी बकवास अगर आपको कर दी है तो आपको थोड़े से दिनों में किसी मेंटल हॉस्पिटल में डालना पड़ेगा। आप लगातार 5 मिनट में से 4 मिनट और 11 सेकंड बोल चुके हैं, आप ही के टीवी वाले से देख रहा हूं मैं,
आप ही के रिकॉर्डिंग देख रहा हूं मैं, और अगर इस तरह से बकवास ही करते रहनी है आपको अपनी आप, कहानी आप रिपब्लिक देख रहे हैं, क्यों बुलाते हैं आप रिपब्लिक देख रहे हैं कि उसको बेइज्जती करें, रिपब्लिक टीवी देख रहे हैं कलवी जी, आप रिपब्लिक टीवी देख रहे हैं, बिल्कुल देख रहा हूं, देख रहे हैं बच्चों के साथ क्या हुआ, देख रहा हूं, देख रहा हूं दिखाइए गाड़ियां जल रही हैं, दुखद है, देख रहे हैं गाड़ियां जल रही हैं, नहीं होना चाहिए, देखिए ये दुखद है और ऐसा दुखद है, नहीं होना चाहिए, दुखद है, देखिए तो आप इसको रोकने के लिए क्या कर रहे हैं, आप इसको रोकने के लिए क्या कर रहे हैं, दुखद है, मैं आपको नहीं कहूंगा ये, क्या आप चाहते हैं, मैं कह रहा हूं क्या आप चाहते हैं, आप मुझे बताइए, जो मुझे करना होगा मैं करूंगा, आप कह रहे हैं दुखद है तो मैं कह रहा हूं आप इसको रोकने के लिए क्या कर रहे हैं जी, क्या कर रहे हैं अभी, आप बोलिए इस वक्त, आप बोलिए, आप बोलिए अपने कायर सेना के, आपके कायर सेना के एक एक मेंबर को बोलिए कि रास्ता खाली कर दीजिए, बच्चों पर अटैक मत कीजिए, दूर हो जाइए, लॉ एंड ऑर्डर को अपने हाथ में लेने की कोशिश मत कीजिए, सिनेमा हॉल पर अटैक मत कीजिए, आप कहिए इसी वक्त, कहिए, मैं सुनना चाहता हूं, आपके मुंह से सुनना चाहता हूं मैं जी। हाँ, आप देखिए बकवास सेना का कमांडर अगर बकवास बंद करेगा तो मैं बोलूंगा, अभी फिर आप 2 मिनट और 19 सेकंड तक लगातार नॉन स्टॉप बोले हैं, आप अगर सुनना नहीं चाहते हैं, मैं कह रहा हूं दुखद है और मैं करूंगा, पर अर्णब के सामने कुछ भी नहीं कहना चाहूंगा, क्या करेंगे, क्योंकि उसकी बकवास पूरी क्या करेंगे, एक घंटे तक बिठाए रखेगा, पौन घंटे तक क्या कर रहे हैं, मैं तो कह रहा हूं आज अगर मैं फोन खोल दूं इस प्रोग्राम पर तो आपको पता चलेगा कायर सेना के हेड कौन है और बकवास सेना के हेड कौन है, खोलो, मगर कायरता की इतनी ऐसी बड़ी प्रतीक, लखनऊ से लेके भोपाल तक, जयपुर से लेके अहमदाबाद तक आप भड़का रहे हैं लोगों को, और भड़काने के बाद जब ऐसे हादसे हो रहे हैं, आप में इतनी शर्मिंदगी नहीं है कि खुलकर, आप सुनिए, खुलकर सर झुककर आप लोगों से माफी मांगिए, भारत के लोगों से माफी मांगिए कि मैंने अपने लिए झूठ फैलाकर हिंसा फैलाने की कोशिश की, मैंने बच्चों पर अटैक कराई, मैंने स्कूलों पर अटैक कराई, मैंने स्कूल बसों पर अटैक कराई, मैंने वहां पे सड़कों पे जाते हुए लोगों को रोका और मैंने सिनेमा हॉल जलाया, तो आपको क्या फायदा हुआ, आप बताइए, जब झूठ आपकी थी तो रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होनी चाहिए, झूठ आपकी थी, अभी आप कह रहे हैं फिल्म बदली गई, कोई फिल्म नहीं बदली गई, आपको कुछ पता नहीं था, मगर हिंसा क्यों फैला रहे हो, मैं कह रहा हूं जी, मैं कह रहा हूं बकवास सेना के अध्यक्ष जी, आप अगर अपनी बात बंद करेंगे तो फिर मैं बात रख सकूंगा, मैं जो करूंगा वो कम से कम आपके चैनल पर कतई नहीं बताऊंगा, क्योंकि आप जैसे बकवास करता ही तो प्रवोक कर रहे हैं, यही तो बताना चाहते हैं कि मैं ही स्वयंभू सबसे ज्यादा लिखा हुआ और पढ़ा हुआ आदमी हूं, मैं मानता हूं इस तरह की बकवास करने से अच्छा है, आपने कहा, खुद आपने हिमांशु को कहा था कि अंग्रेजी बोलने वाला लिटरेट नहीं होता है, और मैं कह रहा हूं आप अंग्रेजी जानते होंगे, कलवी जी नहीं है, आप कलवी जी आपसे स्पष्ट है, कलवी जी बेकार की बात मत कीजिए, आपसे ज्यादा भारतीय भाषा मैं बोलता हूं, देश के बारे में आपसे ज्यादा मेरे को पता है, हमारे धर्म हमारे संस्कृति के बारे में हमारे रिपब्लिक रिपोर्टर आपसे ज्यादा जानते हैं, सिर्फ पगड़ी पहनने से अपने आप को संस्कृति का प्रतीक मत समझ लीजिए, मैं कह रहा हूं आज स्कूल के उन बच्चों पर जिन पर आपने जानलेवा हमला किया, उन बच्चों के फैमिली मेंबर्स उनके पेरेंट्स को आप वहां पे हाथ जोड़ के माफी मांगिए नेशनल टेलीविजन पर है आप, आपको क्या पता है आपके बारे में देश भर के लोग क्या समझते हैं, लोकेंद्र प्रताप कलवी एक वहां पे आपको लगा कि एक दंगा मैं भड़का दूंगा, मैं राजनेताओं का एक पुतला हूं, कठपुतली हूं, आप बताइए, क्योंकि आप वहां पे एक कठपुतली है तो मैं भी आपसे पूछ सकता हूं, आप कठपुतली कैसे बने रहेंगे जब देश के लोग आपको पूछ रहे हैं आप है कौन, आप अभी इस वक्त इस टेलीविजन चैनल पर लोगों से माफी मांगिए, आप इस चैनल पर अपने वहां पे कायर सेना के लोगों को कहिए कि सड़कें खोल दे, सिनेमा हॉल पे अटैक बंद करें, आप करेंगे कि नहीं, क्योंकि मैं तो चाहता हूं कि आपकी अरेस्ट हो, मैंने तो खुलेआम बोला है आपकी अरेस्ट हो, आप जैसे लोगों को जेल के अंदर ही रहना चाहिए, अब बताएं आप माफी मांगेंगे कि नहीं, और अगर मैं फोन कॉल्स अभी खोल दूं ना कलवी जी, आपको भी पता चल जाएगा आपके बारे में देश की जनता क्या सोचती है, दो मिनट
और आपको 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 थोड़ी सी इम्पोर्टेंस अगर इतनी चाहिए, इतना ही आपको पॉलिटिशियन बनना है तो चुनाव लड़िए। आपको इतना ही पॉलिटिशियन बनना है तो चुनाव लड़िए। नहीं खोलते हैं तो, क्योंकि आपके पास कुछ है नहीं, इसलिए आप बकवास करे जा रहे हैं। आपको क्या लगा, आपको सौगंध है आपके माता पिता और इसकी? आपको मैं ये कह रहा हूँ, आज जहाँ पे जितने गाड़ियाँ जली, जितने स्कूटर जली, आप रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे? आप पैसा वापस देंगे? आपने आप पैसा वापस देंगे उनको, जितनी जिन लोगों को नुकसान हुआ उनके नुकसान को पूरा करेंगे आप? जिनके बच्चों को अटैक किया गया उनके माता पिता से माफी मांगेंगे आप? जिनके स्कूटर गाड़ियां जलाई गई, जो ऑफिस नहीं जा पाए, जिन जिन राज्यों को आपने इस अपने हिंसा के साथ रोकने की कोशिश की, उन राज्य के लोगों को आप माफी मांगेंगे कि नहीं? कलवी जी, सीधी तरह से पूछ रहा हूं आप, और अभी भी मैं बहुत ही विनम्रता से आपसे पूछ रहा हूं, आप करेंगे कि नहीं? 18 मिनट के कुल प्रोग्राम में 14.5 मिनट आपकी बकवास में सुन चुका हूं। सुन सकते हैं तो सुनिए। मैं माफी मांगूंगा माँ पद्मावती से। मालिक तू 16,000 स्त्रियों के साथ में मर मिटी, और हम अभी अर्नब जैसे मैं आपको एक बात कहना चाहता हूं, बात ही करे जा रहे हैं। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि आप जो ये कर रहे हैं अभी, लोगों ने आपका चेहरा देख लिया है, सब लोग देख चुके हैं, आपको शायद बहुत मजा आ रहा है, आपको एक मिनट और की पब्लिसिटी मिलेगी, जी जी जी, शायद आप इसके बाद आप सोचेंगे कि आप राजस्थान के चुनाव लड़ें, मगर मैं आपको कह रहा हूं खुले तौर से कि आपको अगर थोड़ी भी समझ है, अगर आपको थोड़ा भी पश्चाताप है, तो इस प्रोग्राम पर बच्चों के फैमिली मेंबर्स से माफी मांगिए कलवी जी, क्योंकि मेरे न्यूज रूम में एक एक फोन बज रहा है और देश भर के लोग पूछ रहे हैं ये कौन है, ये कलवी अपने आप को क्या समझता है, इसकी क्या राइट है हमारे लिए बोलने के लिए, और इन्होंने झूठ बोला है। मैंने आपको 2 महीने पहले बोला था कि आप झूठ बोल रहे हैं, पिक्चर में ऐसी कुछ थी नहीं, तो ये बताइए आपको किसने ऊपर किया, किसने आपको प्रोजेक्ट किया, आप जरा बताइए किसने आपको उठाया, किसने आपको उकसाया, किन पॉलिटिकल पार्टीज के साथ आपकी डील है, किनके साथ डील है आप जरा बता दीजिए प्लीज, किनके साथ डील है? जी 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 जी, रिपब्लिक टीवी के बकवास सेना के अध्यक्ष अभी 4 मिनट और 3 सेकंड फिर बोल चुके हैं। आप जो देख रहे हैं रिपब्लिक टीवी, मैं अर्नब आपको सौगंध दिलाता हूं आपके माता पिता की, जो कुछ भी पोल है, हमारी जो भी सेना है बहुत छोटी है। मैं आपको सौगंध दिलाता हूं, जितनी पोल चौड़े कर सकते हैं आज कर लीजिए। आपकी पोल चौड़े होगी या मेरी, 29 मिनट के प्रोग्राम में 21 मिनट तक आपकी बकवास मैंने सुनी है। अगर आप नहीं सुनना चाहते हैं किस लिए तो बुलाते हैं? हम तो वो लोग हैं जिन्होंने इतिहास रचा है, हम तो वो लोग हैं जिन्होंने सिर कटाए हैं। आंसर माय क्वेश्चन, वो है आंसर माय क्वेश्चन, बच्चों पे अटैक किया, उनसे माफी मांगेंगे कि नहीं? बच्चों और बच्चों के माता पिता से, उनके फैमिली मेंबर्स से माफी मांगेंगे नहीं कलवी? कलवी जी माफी मांगेंगे कि नहीं? बच्चों पे अटैक कराते हैं आप, बच्चों पे अटैक हुआ कि नहीं? बच्चों पे अटैक हुआ कि नहीं कलवी जी? बच्चों पे अटैक हुआ कि नहीं? स्कूल बस पे अटैक हुआ कि नहीं? आम आदमी पे अटैक हुआ कि नहीं? रतलाम में एक सिनेमा हॉल में घूमर सुनिए, घूमर गाने पर बच्चे वहां पे डांस कर रहे थे स्कूल के अंदर, उनकी उम्र 4, 5, 6 साल के बच्चों पर आपने अटैक कराई? आप बताइए मुझे। अभी मैं कलवी, आई टेल यू वन थिंग कलवी, आपको मैं एक बात कहता हूं, आपसे बात करके मुझे ये लगा कि आपको 2 मिनट की पब्लिसिटी से ज्यादा मिल चुकी है। मैं आपसे और बात करके आपको और इंपॉर्टेंस नहीं देना चाहता, मगर मैं इस भारत सरकार और राजस्थान की सरकार से दलील करता हूं कि आप जैसे लोगों को जेल में रखा जाए।
आप जैसे लोगों को जेल में रखा जाए, यू शुड बी अरेस्टेड इमीडिएटली. यू आर अ शेमलेस मैन, यू आर अ थ्रेट टू लॉ एंड ऑर्डर, यू हैव अटैक्ड चिल्ड्रन एंड यू लैक द डिसेंसी टू से सॉरी फॉर इट. मिस्टर कल्वी, आई होप यू आर अरेस्टेड सूनर देन लेटर, बिकॉज एवरी मिनट दैट यू आर फ्री, एवरी मिनट दैट यू आर नॉट इन जेल, वी द पीपल ऑफ इंडिया आर बीइंग इंसल्टेड. मिस्टर कल्वी, thank you very much. I can tell you one more thing, Mr. Kalvi. Not only are you anti-India, you are completely anti-national. There is nobody more anti-national than you. You are the perfect description of an anti-national, because you attempt to usurp people's faith, you attempt to mislead people, and you dare to attack Indian children. You are an anti-national, Mr. Kalvi. Thank you very much. Thank you, Mr. Kalvi. I hope you are arrested soon. Thank you. Thank you. And viewers, I just want to say this, that this man has been out there free for far too long. You have seen him today. He has no remorse. He has no shame. In fact, I believe very strongly that he believes that he has political patronage. And I do think today that the BJP government in Rajasthan and the central government should make immediate arrangements to lock this man and all his cohorts in jail. They cannot get any more publicity. They cannot just be exposed. They must be getting the treatment they deserve through the law, which we all respect. I'll see you very soon on the other side on this subject and more tonight.